मारुति इको गाड़ी के अंदर कई बार पटाखे मारने की प्रॉब्लम आने लगती है, जिस वजह से गाड़ी का जो एयर फिल्टर का बॉक्स रहता है वो बुरी तरीके से फैल जाता है। तो आज मैं आपको बताता हूँ इको गाड़ी के अंदर पटाखे मारने की प्रॉब्लम क्यों आती है और कहां से आती है। इसमें जो हमारे स्पार्क प्लग लगे रहते हैं यहाँ पे, इनके ऊपर कॉइलें लगी रहती हैं, लीटें लगी रहती हैं। कई बार ये कॉइलें और लीटें अंदर से शॉर्ट हो जाती हैं या फिर इनके अंदर पानी चला जाता है, तब प्रॉपर तरीके से स्पार्क प्लग को करंट नहीं मिल पाता है, जिस वजह से गाड़ी मिसिंग करती है और पटाखे भी इसी की वजह से मारने लगती है। तो अगर आपकी गाड़ी में भी पटाखे मारने की प्रॉब्लम आ रही है, गाड़ी भी मिसिंग भी कर रही है, तब गाड़ी के स्पार्क प्लग और इग्निशन कॉइल जो हमारे प्लग के ऊपर लगी हैं और इनकी लीटें अच्छे से चेक करवा लेना है। जो भी चीज खराब हो इसको चेंज करवा देना है, प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी।